अस्सलाम वालेकुम। एक नाते पाक समाज फरमाइए और अपने दुआओं से नवाजिए। उठ रहे हैं जो बातिल के फितने, उठ रहे हैं जो बातिल के फितने, पहले इनको दबाना पड़ेगा। उठ रहे हैं जो बातिल के फितने, पहले इनको दबाना पड़ेगा। उठ रहे हैं जो बातिल के फितने, पहले इनको दबाना पड़ेगा। पहले इनको दबाना पड़ेगा। छोड़कर सारे मसलक के झगड़े, छोड़कर सारे मसलक के झगड़े, एक मरकज पे आना पड़ेगा। कामयाबी यकीनन मिलेगी, कामयाबी यकीनन मिलेगी। दो जहां में मगर शर्त है, कामयाबी यकीनन मिलेगी। दो जहां में मगर शर्त है, पहले आका की नक्शे कदम पर, पहले आका की नक्शे कदम पर हमको चल कर दिखाना पड़ेगा। पहले आका की नक्शे कदम पर पहले चल कर दिखाना पड़ेगा। कामयाबी अगर चाहते हैं दो जहां में तो फिर इसको सुन ले। कामयाबी अगर चाहते हैं दो जहां में अगर इसको सुन ले। कौम के अपने बच्चे हैं जितने, कौम के अपने बच्चे हैं जितने, सबको हाफिज बनाना पड़ेगा। दीन इस्लाम ऐसा है मजहब, दीन इस्लाम ऐसा है मजहब, ना मिटा है कभी ना मिटेगा। दीन इस्लाम ऐसा है मजहब, ना मिटा है कभी ना मिटेगा। वो मिटाने की कोशिश करेगा, जो मिटाने की कोशिश करेगा, उसको दुनिया से जाना पड़ेगा। जो मिटाने की कोशिश करेगा, उसको दुनिया से जाना पड़ेगा। छोड़कर सारे मसलक के झगड़े, एक मरकज पे आना पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम।